वाइट पिकॉक या सफ़ेद मोर वास्तव में सफ़ेद मोर प्राकृतिक रूप से नहीं पाए जाते, बल्कि कुछ आनुवंशिक परिवर्तनों की वजह से इनके पंखों का रंग उड़ जाता है, जिससे ये एकदम सफ़ेद दिखाई देते हैं। यहाँ तक कि इनके सिर पे उपस्थित कलगी का रंग भी उड़ जाता है, जिससे ये कलगी इनके सर पर ताज के समान लगती है। मोरों के जब कोई आनुवंशिक लक्षण में परिवर्तन होता है तो उनके रंगीन कलर से पूरा कलर उड़ते हुए एकदम सफ़ेद हो जाता है और वो एकदम सफ़ेद और सुंदर लगने लगती हैं। रंगीन मोर भी सुंदर लगते हैं बहुत, पर ये सफ़ेद मोर की अपनी अलग पहचान है, ये भी बहुत सुंदर लगती है।